हेलो दोस्तों, नमस्ते। स्वस्थ जीवन मंत्र यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इस गर्मी की सीज़न में कफ की समस्या होना, कफ की बीमारी होना, खांसी की बीमारी होना या ज़ुकाम होना आम समस्या हो सकती है, क्योंकि सर्दी के मौसम में जो भी कफ हमारे शरीर में जमा होता है वो कफ गर्मी की सीज़न में पिघलता है। ये एक कुदरती प्रक्रिया है जिससे कि ज़ुकाम हो जाता है, बार बार छींकें आती है, गले और नाक में जलन होने लगती है, खांसी हो जाती है। ऐसी समस्याएं, कफ की समस्याएं देखने को मिलती है। तो इस गर्मी की सीज़न में कफ को दूर करने के लिए, खांसी और ज़ुकाम को दूर करने के लिए, बलगम को दूर करने के लिए एक देसी घरेलू और आयुर्वेदिक उपचार आज आपके लिए लेकर आया हूँ, जिसमें केवल 2 ही चीज़ें लेनी है जो आपके रसोई घर में बहुत आसानी से मिल जाती है। इन 2 चीज़ों में पहला है सौंठ का पाउडर। सौंठ यानी सूखा हुआ अदरक। दोस्तों, सौंठ एक ऐसी चीज़ है जो पेट के सारे रोगों को दूर कर सकती है, कफ के रोगों को भी दूर कर सकती है, कफ को बहुत आसानी से दूर कर सकता है सौंठ। तो सबसे पहले आपको सौंठ का पाउडर लेना है, तो इसलिए आप बाज़ार से सौंठ ले आइए, उसे घर पर कूट कर पाउडर बना लीजिए। बाज़ार से तैयार पाउडर मत लाइए। और जो दूसरी चीज़ लेनी है वो लेना है शहद। शहद शुद्ध लेना है। तो सबसे पहले आप क्या करें, 1 चम्मच शहद ले लीजिए, उसके अंदर 2 चुटकी सौंठ का पाउडर डालें और अपनी उंगली से इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर दे, घोल कर अच्छी तरह से एक दूसरे में मिला दे। सौंठ और शहद एक दूसरे में अच्छी तरह से मिल जाए तो इसे अच्छी तरह से घोल कर अपनी उंगली की मदद से ही इसे चाट लें। आप इसे दिन में 2 बार या 3 बार भी ले सकते हैं, 3 बार भी सेवन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप सुबह शाम 2 वक्त इसका सेवन खाने के बाद करेंगे तो कफ और खांसी की समस्या, बलगम की समस्या बहुत जल्द ही दूर हो जाएगी, कफ की समस्या ठीक हो जाएगी। तो जिन लोगों को इस गर्मी की सीज़न में अगर कफ, बलगम या खांसी की समस्या हो तो आप ये घरेलू और देसी थेरेपी है, देसी उपचार है, ये आजमा सकते हैं, जिसमें केवल मैक्सिमम 2 से 3 दिन में ही बहुत बढ़िया परिणाम और सटीक रिजल्ट मिलता है। तो दोस्तों, यह था आज का इलाज। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।